बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 सितंबर 2025 का दिन और शाम के 7 बजे हैं। तमाम दरियाओं के वाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। मैं GS साकी चश्मे साकी के साथ हाजिर हूँ। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर अभी भी 95,000 क्यूसेक है और हरीके पर डाउन स्ट्रीम 1 लाख क्यूसेक के करीब है और 1.25 लाख क्यूसेक के करीब अप स्ट्रीम है। अभी भी डैम से तो पानी डाउन स्ट्रीम भाखड़ा और पोंग से वही किया जा रहा है, लेकिन जिस तरह से लग रहा है कि आइंदा चंद रोज़ में बारिशी स्पेल ख़त्म हो चुके हैं तो डाउन स्ट्रीम जो डैम्स की है भाखड़ा या पोंग डैम के जो स्पिलवेज हैं उससे पानी कम कर दिया जाएगा या बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया जाएगा और जो टर्बाइन्स हैं उनके रास्ते से पानी को छोड़ा जाएगा, टर्बाइनों के रास्ते से जहाँ पे उनके हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स लगे हुए हैं। तो उम्मीद तो काफ़ी है कि 2-4 रोज़ तक बतदरीज पानी का लेवल जो है वो गंडा सिंह वाला पर कम होता जाएगा। अच्छा, बहुत सारे दोस्त जो हैं वो बताते भी हैं और मुख्तलिफ़ जो वीडियोस भी हम जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया का टिकटॉक इधर उधर वो देखते भी हैं कि सतलुज ने बहुत बर्बादी की है। वैसे तो सैलाब की वजह से तो हुआ ही है 2-2.5 माह। इसके अलावा जो कटाव है वहाँ पर बहुत आलीशान मकानात वगैरह भी दरिया बुर्दू हैं, फसलात भी, ज़रखेज़ रकबा भी। तो तीनों अतराफ़ से यानी दोनों अतराफ़, तीसरी अतराफ़ क्या होती है यानी आर पार दोनों अतराफ़ में चूँकि दरिया ज़िगज़ैग बहता होता है, इस किनारे पे है तो फिर यहाँ से इसको छोड़ेगा तो दूसरी साइड पे दूसरे किनारे पे लगेगा, वहाँ से फिर पहले वाले किनारे पे। तो ये हम खुद इसका सामना कर रहे हैं। हमें पता होता है कि किस तरह ज़िगज़ैग बहता है और एक किनारे को काटता है तो फिर दूसरी की तरफ चला जाता है। तो बहुत सारे रकबे उसने ख़राब किए हैं और पहले ये होता था कि पानी आता ही नहीं था 10-20 हज़ार क्यूसेक सालों बाद। अब इस साल तो आखिर हो गया कि 2-2.5 माह पानी बेहतर रहा और फिर इस 2-2.5 माह में जो कटाव हुआ कई मुरब्बा एकड़ ज़मीनें जो हैं 2-2 किलोमीटर 1-1 किलोमीटर तक, कहीं 3 किलोमीटर तक जो है दरिया सतलुज अपने लपेट में ले चुका है और फिर पीछे निकालता जा रहा है, आगे लेके अपने पेट में या बेट में रखता जा रहा है। तो बहरहाल अल्लाह करेगा कि आइंदा चंद रोज़ तक सूरत हाल जो है वो नॉर्मल हो जाए और सतलुज के जो नाजरीन हैं सैलाब मुतासरा दो सबाब में वो सुक्का सांस लें। बाकी दरिया सिंध का सैलाबी रेला गुड्डू सखर पर तो बिल्कुल कम हो चुका है। कोटरी पर भी अब उसका लेवल रुक गया है, एक लेवल पे खड़ा हो गया है और ये जो है अब इंशाल्लाह अगले 24 से 48 घंटों में कम होगा। लेकिन अभी पीछे हमारे एक दोस्त हैं मलिक शौकत अली, वो हाला में होते हैं, हाला तहसील है मुटियारी ज़िला की, तो वो 80 किलोमीटर पीछे है, यानी आप समझें कोटड़ी से पीछे जिस तरफ से पानी आ रहा है 80 किलोमीटर। तो उनको 2-4 घंटे कबल उनसे बात हुई थी तो वो बता रहे थे कि अभी थोड़ा बहुत पानी बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। तो इसका मतलब अगले 36 से 48 घंटे कोटड़ी का लेवल कम नहीं होगा। ये वो हाला शहर है, मखदूम अमीन फ़हीम मरहूम इसी शहर में रहते थे और उनके बेटे आजकल मखदूम जमील ज़मा तो वो होते हैं, अब सियासी कद काठ है उनका। तो चलें खैर, अब मैं डाटा शेयर कर देता हूँ। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 95,000 क्यूसेक, सुलेमान की पर 71,000 और इस्लाम पर 65,000, रावी में जसर पर 6300, शादरा पर 9600, बल्लोकी पर 21,000 और सिदनई बराज पर 15,000, दरिया चनाब में मराला पर 20,000, खानकी पर 35,000, कादराबाद पर 20,000, त्रिमू बराज पर 31,000 और पंजनत पर 1,04,000 क्यूसेक। दरिया जिला में मंगला डैम से 9,000 क्यूसेक, रसूलपुर से खराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध में तरबेला डैम से 1,08,000, काबुल दरिया में 20,000, कालाबाग पर 1.5 लाख क्यूसेक, चश्मा पर 1.5 लाख क्यूसेक, तौसा पर 1,54,000 क्यूसेक, गुड्डू पर जो अप स्ट्रीम है वो 2,68,000 क्यूसेक है, डाउन स्ट्रीम 2,39,000 क्यूसेक, सखर पर अप स्ट्रीम 3,10,000 क्यूसेक, डाउन स्ट्रीम 2,55,000 क्यूसेक, कोठरी पर अप स्ट्रीम 3,60,000 क्यूसेक और डाउन स्ट्रीम 3,36,000 क्यूसेक। ये दोपहर को भी यही था और गालबन सुबह के वक्त तो 3,27,000 था और उसके बाद बढ़ा था। तो अब कई घंटों से इसी लेवल पे है, तो इसी लेवल पे रहेगा अभी 36-48 घंटे। उसकी वजह यह है कि जब गुड्डू पर आया था तो भी एक लेवल पे खड़ा होकर उसने 48 घंटे गुजारे थे और सखर पर भी 48-50 घंटे उसने लेवल पे गुजारे। जैसे 5,18,000 पे खड़ा रहा,
پھر 8,000 کم ہوا تو 5,10,000 پہ کافی یعنی 24-36 گھنٹے کھڑا رہا. تو یہی صورتحال، باقی کوئی زیادہ پریشانی والی بات نہیں ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.